أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين باعث الأنبياء والمرسلين والصلاة والسلام والتحية والإكرام على البشير النذير السراج المنير سيدنا ونبينا وشفيعنا إن شاء الله أبي القاسم محمد اللهم صل عليه وعلى أهل بيته مظاهر جلالك وجمالك ولعنة الله على الشاكين فيهم والمنحرفين عنهم أجمعين أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إني تارك فيكم الثقلين كتاب الله وعترتي أهل بيتي ما إن تمسكتم بهما لن تضلوا بعدي وإنهما لن يفترقا حتى يرد علي الحوض يوم القيامة صلوات الله محمد میں تمہارے درمیان ثقلین چھوڑ کے جا رہا ہوں ایک اللہ کی کتاب دوسرے میری عترت جو میرے اہل بیت میں ہے ما ان تمسکتم بہما لن تضلوا بعدی اور جب تک ان دونوں سے وابستہ رہو گے لن تضلوا بعدی میرے بعد کبھی گمراہ نہیں ہوگی اور ان دونوں کا آپسی رشتہ یہ ہے کہ یہ دونوں ایک دوسرے سے جدا نہیں ہوں گے یہاں تک کہ حوض کوثر پر قیامت میں مجھ سے ملنے جب تک قرآن ہے تب تک عترت ہے جب تک عترت ہے تب تک قرآن ہے عترت بتائے گی کہ کس آیت کا کیا مطلب ہے اور قرآن بتائے گا کہ عترت کی فضیلت کیا ہے اس لیے کہ بہت سی باتیں وہ ہیں اور اسی لیے شاید روایتوں میں بھی ہے کہ حضرت نے فرمایا کہ اگر ہماری حدیث تمہارے سامنے کوئی آئے اس کو قرآن کے سامنے پیش کرو اگر قرآن سے ٹیلی کر جائے تو درست ہم نے کہا ہے وہ قرآن سے ٹیلی نہیں کرتی ہے تو ہم نے وہ بات نہیں کی تو حدیثیں بھی صحیح سمجھ میں کب آئیں گی جب قرآن سامنے ہو اور قرآن صحیح طور پر سمجھ میں کب آئے گا جب اہل بیت کی روایات سامنے ہو تو قرآن سمجھائے گا اہل بیت کو اہل بیت سمجھائیں گے قرآن کو نہ بغیر عترت کے قرآن سمجھ میں آ سکتا ہے جیسا کل ایک آیت کی بات ہے اور نہ بغیر قرآن کے عترت سمجھ میں آ سکتی ہے قرآن کا سب مثلاً دیکھیے اب جو گفتگو ہو تاریخوں کے اعتبار سے کوشش کی جائے گی کہ مربوط رہے بات یہاں سے مسائل مثلاً ایک بہت مشہور فقرہ ہے چوتھے امام کا کہ جب یہ لٹا ہوا قافلہ کربلا سے کوفے چلا ہے روایت سے ایسا لگتا ہے حدیث سے ایسا لگتا ہے کہ جیسے کوفے والوں سے بی بی زینب کچھ کہنے جا رہی ہے روایت پڑھ کے کچھ ایسا اندازہ ہوتا ہے کہ جناب زینب سلام اللہ علیہا کچھ کہنے جا رہی ہے کہ اتنے میں امام سجاد نے پھوپھی کو یہ کہہ کے روکا سنا ہے نا کوئی نئی بات نہیں صرف توجہ دلانا یا امتس کوتی اس کا مطلب یہ ہے کہ فاطمہ جناب زینب کچھ فرما رہی ہے یا فرمانے جا رہی ہے امام سجاد نے کیا فرمایا یا امتس کوتی
वो भी आप खामोश हो जाइए। उसके बाद का जुमला फअंते बिहम्दिल्लाह आलिमतुन गैर मुअल्लम, आप अल्हम्दुलिल्लाह बगैर पढ़ाई हुई आलिमा है। आलिमा गैर मुअल्लमा, आलिमा गैर मुअल्लमा, बहुत आपने मजलिसों में भी सुना होगा। कोई ऐसा जुमला नहीं जो मैंने नया कहा। लेकिन अब आपसे सवाल यह है कि क्या ऐसा मुमकिन है कि दुनिया में कोई आदमी बगैर पढ़ाए आलिम हो जाए, कोई औरत बगैर पढ़ाए आलिमा हो जाए? ऐसा दुनिया में मुमकिन है? सवाल। अगर ऐसा मुमकिन नहीं है कि दुनिया में कोई बगैर पढ़ाए हुए आलिम या आलिमा हो जाए, तो इमाम संजाद के इस जुमले का क्या मतलब है कि वो भी अम्मा आप बगैर पढ़ाई हुई आलिमा? या तो कहिए कि ये जुमला गलत है। सवाल पढ़िए और कभी नहीं कर रहे। अगर किसी को इस बात पर बोले नहीं साहब कुछ तो होते पढ़ाए हुए बगैर पढ़ाए आलिम, हाँ ऐसा है। हमने जो जुमला कहा कि मुमकिन नहीं है कि बगैर पढ़ाए कोई आलिम हो जाए, बगैर पढ़ाए कोई आलिमा हो जाए, आप सब ने इकरार किया मुमकिन नहीं है। मुमकिन है। कहा मुमकिन है? अगर ये बात सही है कि बगैर पढ़ाए हुए कोई आलिम नहीं हो सकता, बगैर पढ़ाए हुए कोई आलिमा नहीं हो सकती, तो जरा उस कॉलेज का नाम बताइए जहां रसूलुल्लाह ने पढ़ा था। जरा उस यूनिवर्सिटी का नाम बताइए जहां से माजल्ला इमाम हसन ने पीएचडी की डिग्री ली थी। जरा उस कॉलेज का नाम बताइए जहां से जनाब फातिमा जहरा ने पढ़ा था। तो अब आप क्या जवाब देंगे? देखिए मौलाना, बात को गड़बड़ मत कीजिए, मखलूत मत कीजिए। इनका आम लोगों से क्या मुकाबला, हमने क्या मतलब? तो आप खुद कहेंगे कि देखिए अब इंसानों की है दो किस्में। एक इंसान वो है जिसके लिए कुरान आ रहा है बीच में, बगैर कुरान का मसला हल नहीं होगा। अब कुरान बीच में आया और वो डिवाइड करता है कि इंसान की है दो किस्में। एक इंसान वो है कि जिसके लिए कुरान कहता है वल्लाहु अखरजकुम मिन बुतूनि उम्महातिकुम ला तअलमूना शैअ, अल्लाह ने तुम्हें तुम्हारी माओ के शिकम से इस तरह बाहर निकाला कि ला तअलमूना शैअ, तुम लोग कुछ नहीं जानते थे। तो एक इंसान कौन है कि जब वो पैदा हुआ तो अनपढ़ था, एक इंसान वो है कि जब पैदा हुआ तो जाहिल था। एक किस्म यो इंसान की। दूसरी किस्म इंसान की क्या है? अर रहमान अल्लमल कुरान खलकल इंसान, पहले उसने तालीम दी है फिर इंसान को पैदा किया। तो यही कुरान की रूह से दो तरह के लोग हो गए कि नहीं हो गए? एक वो जो जाहिल पैदा होते हैं, एक वो जो आलिम पैदा होते हैं। और यहीं से जाहिल और आलिम का फर्क समझ में आएगा कि जो जाहिल पैदा होगा वो जिंदगी में आलिम हो नहीं सकता। सलवात पढ़िएगा, चलिए मेरा साथ में। जो जाहिल पैदा होगा वो जिंदगी में कभी आलिम, आप कहने को तो कह दीजिए साहब बस ये साहब आए हैं मरहूम दुनिया वाला करा कि ये आलिम है, कहने को कह दीजिए, लेकिन वाकई आलिम है बस ये सब जाने दीजिए। आपका एक बच्चा लेके आए, कहने लगे माशाल्लाह मौलाना हमारे बच्चे ने सूरह हम खत्म कर लिया है। मैंने कहा वाह मुबारक हो, बच्चा आपका आलिम हो गया। तो आप मेरी इस बात से खुश होंगे या जो भी कह लिया आप लूस चापलूस जो कहना कह लीजिए? तो आप कह जाए अरे मौलाना कैसी बात करते हैं आप, अभी तो इसने सिर्फ सूरह हम भी याद किया कि आलिम कहां से हो जाएगा? हमें क्या मतलब का देखिए ये पैदा हुआ है जाहिर, अब ये जितना पढ़ता जाएगा उतनी जहालत खत्म होती जाएगी, आलिम कैसे हो? तो हमारे उसमें फर्क क्या हुआ कि हम चूंकि जाहिर पैदा हुए हैं तो जितना हम पढ़ते जाएंगे उतनी हमारी जहालत दूर होगी, हम आलिम नहीं होंगे। आप कहते आलिम नहीं होंगे, यहां तो आलम होते हैं।
रही। आप तो कहते कोई आदमी नहीं होगा, यहाँ लामा होते हैं आपके यहाँ। हिंदुस्तान में कम है, पड़ोसी मुल्क में ज्यादा निकलेंगे आप। ये क्या चक्कर है? आप कहते हैं सब आदमी नहीं हो सकता कोई, और हम देखते लोग लामा है। मैंने कहा अगर आदमी है तो सन 2000 में अल्लाह ने नसीब फरमाया किस्मत की, ज़ियारत को गए, खुदा फिर हर बंदे मोमिन को नसीब करे, इंशाल्लाह चलिए करवाला है मौला। जब वहां गए तो हमारे काफिले के जो निगरान थे उन्होंने वक्त दे दिया नजफ में आए सिस्तानी से मिलने का। वहां गए थे काफिला और हम लोगों के साथ हो गए, दो तीन काफिले मिलके आगा के पास पहुंचे। आगा सिस्तानी ने पहले छूटते ही जुमला ये कहा कि भाई इसमें कोई ऐसा आदमी है इन लोगों में जो फारसी जानता हो। मैं आगे बढ़ा, इकलौता मौलवी था इतने पास। मैंने कहा जी हुजूर, अब वो पब्लिक कहती रही, मैं तर्जुमा करता रहा। सवाल, आप तो आलम है, आप तो मर्जा है, आपकी तो दुनिया तकलीफ करती है, आपको मुतरजिम की क्या जरूरत है? तो जवाब क्या दिया जाएगा? ये फिक्र को तो जानते हैं, उसूल को तो जानते हैं, दीनियात को तो जानते हैं, मगर उर्दू में जाहिल है, संस्कृत में जाहिल है, अंग्रेजी नहीं आती, गुजराती नहीं आती, बंगला नहीं आती। तो इसका मतलब यह कि जितना जानते हैं उससे कहीं ज्यादा वो चीजें हैं जो नहीं जानते हैं। लेकिन जो वहां से पढ़ के आता है उसका मिजाज क्या होता है, वो भी तारीख में बयान कर दिया। वहां का रिवाज क्या हिंदुस्तानी का है? हिंदुस्तानी तबीब पहुंचा इमाम की बारगाह में, इमाम से उसने हिंदुस्तानी जबान में गुफ्तगू शुरू की, और जब गुफ्तगू करके वो चला गया तो जो सहाबी इमाम के पास बैठा था उसको, अच्छी भाई मौला हम उससे हिंदी में बात कर रहे थे। अच्छा कैसे समझाए इसको? कभी कभी बात को समझाना बहुत, देखिए हाँ इमाम को समझा सकते हैं मगर सामने वाले का भेजा तो इतना हो तो उस बात को समझ सके। ये जो रसूलुल्लाह ने कहा नहीं है कि या अली, इंशाल्लाह कल इसको याद दिलाएगा, इसको कल पढ़ूंगा याद आ गया, कि या अली तुमको या मैंने पहचाना है या खुदा ने पहचाना है। इसका क्या मतलब हुआ कि कोई पहचान तो पहचान कैसे, पहले पहचानवाइए तो आप, तो ये किस पर इंतराज होगा कि अली अपने को पहचानवा नहीं सकते, रसूलुल्लाह मौलाए कायनात को पहचानवा नहीं सकते। का उनके पहचानवाने की बात नहीं है, बात तुम्हारे भेजे की है, तुम्हारे अंदर इतना भूत ही नहीं तुम पहचान सको। और इंशाल्लाह इस पर बात कल गुफ्तगु होगी मौलाए कायनात के ज़हन में अगर अल्लाह ने तौफीक दी। मौला अरे आप उससे हिंदी बात कर रहे थे, हम तो कैसे समझाए, भेजेंगे इतना सा होगा। लिहाजा पता है इमाम ने क्या किया, हमारा काम सब इकट्ठा करके उस नतीजे तक पहुंचना है। इमाम ने किंगरी उठाई और इसको याद रखिएगा, आखिर में काम देगी एक बार। इमाम ने किंगरी उठाई, किंगरी उठा करके दहन में अपने रखी और कर लो इसको मुंह में रखो। अब जब उस सहाबी ने मुंह में रखा तो क्या हुआ, मैं कुछ नहीं कह रहा हूं, क्या बेटा कितनी बोलने लगा जमाने 70 जमाने। अब वो क्या इतराज करे, जब तुम खुद ही 70 जमाने समझ रहे हो तो आपने पहचाना जो वहां से इल्म लेके आते हैं उनका इल्म किस मंजिल पर है, जो यहां सीखते हैं उनका इल्म किस मंजिल पर है। इसीलिए कुरान ने दो किस्में कर दी है, एक वो जो जाहिल पैदा होते हैं, एक वो जो अल्लाह की तरह से इल्म लेकर के आते हैं। जो जाहिल पैदा होंगे वो जितना भी पढ़ते जाए उनकी जहालत दूर होगी, वो आलिम नहीं हो सकते। जो वहां से इल्म लेके आते हैं उनके यहाँ जहालत का तसव्वुर नहीं होता। शायद इसी वजह से जब किसी ने इमाम से पूछा कि क्या आप आलिम है तो इमाम कह देते हाँ आलिम है, लेकिन अगर इमाम कहते हैं हम आदिम है तो जैसे अपने को हम लोग आदिम समझते हैं वैसे ही इमाम को आदिम समझता। लिहाजा इमाम ने यह नहीं कहा कि मैं आदिम हूं, इमाम ने क्या फरमाया, मैं जाहिल नहीं हूं। ठीक है, दोनों फर्क है, मैं आदिम हूं, मैं जाहिल। यही वजह है कि पांचवें इमाम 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 मैंने बात कर सलाम लोगों की तीन किस्में हैं।
को गुसा, गुसा कहते हैं पानी पर बहते हुए खसो खाशा, पानी पर बहते हुए छिलके। उस अब उसके आगे फरमाते फना अनुल उलमा, आलिम से मुराद हम है, वशियातुना अल मुतअल्लिमून, और मुतअल्लिम से मुराद हमारे चाहने वाले हैं। गुसा है उन नास से गुसा, और जो हमारे दर से वाबस्ता नहीं है मजाजी तौर पर तो आलिम कह सकते हैं आप, जैसे मजाजी तौर पर इब्राहिम खालिक हो गए। सवाल पर ये नंबर वन लेकिन हकीकी माना में आलिम कौन है? वो चौथा फरा तो वो इंदिराज तो वसी से गलत हुआ ना कि दुनिया में मुमकिन नहीं है बगैर पढ़े कोई आलिम हो जाए, बगैर पढ़े कोई आलिमा हो जाए का नहीं। इतना लंबी बात थी जिसके लिए आपने ये बात कही है वो कितने अफराद हैं जो बगैर पढ़े आलिम हो सकते हैं या बगैर पढ़ाए पढ़ाए आलिमा हो सकते हो, कितने लोग हैं? हैं 16 तो नहीं है, मैं रोक सकते हो मेरी बात ना कीजिए आप। वो जो कानून के एतबार से जो मासूमीन की बात है, बगैर पढ़े और बगैर पढ़ाए हुए आलिम या आलिमा कितने होंगे? 14-13 नहीं हो सकते, 15-16। जो 16 मैंने जानबूझ से कहा था, अगर आप न समझे हो तो आपसे समझिए। एक सलवार पढ़िए मोहम्मद, 16 जानबूझ से कहा था। ये बात होकर जहां से फंसे ना आदमी, एक सलवार पढ़िए मोहम्मद वाले को। यही 14 अफराद वो है जो अल्लाह के यहां से इल्म, ये बात तय हो गई ना। अब उन 14 अफराद में जनाब ज़ैनब का शुमार है जो बिल्कुल सही बात है वो कही है। अभी तो हम आपके सपोर्ट के लिए आई है, जल्दी क्यों कर रहे हैं? सलवार पढ़िए मोहम्मद वाले को। जो 14 मासूम पढ़ाया गया उसको वही न किए, उसमें कामा मत कीजिए आप जोश में आकर। ये 14 अफराद जो मासूम है इसमें जनाब ज़ैनब का शुमार है? नहीं। इसमें जनाब अब्बास का शुमार है? नहीं। जब आपने ये कह दिया कि वहां से पढ़ के आने वाले सिर्फ 14 लोग हैं, तो इमाम सज्जाद के जुमले का मतलब क्या हुआ? कुबी अम्मा आप बगैर पढ़ाई हुई आलिमा है। अब यहां पर आप रुकिए, 2-3 मुकदमे जल्दी जल्दी आपकी खिदमत में अर्ज करते हैं ताकि ये बात समझ में आ सके। नंबर एक, सवाल पर ये बात बता रहा हूं, नंबर एक मखलूकात की है दो किस्में। खूब गौर से सुनिएगा, ये फुटकर फुटकर चीजें चलूंगा, लास्ट में आके इकट्ठा होंगे। मखलूकात जितनी भी है कायनात में उनकी दो किस्में हैं। एक वो मखलूक है जो सिस्टम की बुनियाद पर वजूद में आती है, एक वो मखलूक है जो इरादे परवरदिगार की बुनियाद पर वजूद में आती है। तवज्जो नहीं, तवज्जो फिर से दोहराओ इसको। एक मखलूक वो है जो सिस्टम की बुनियाद पर वजूद में आती है, एक मखलूक वो है जो इरादे परवरदिगार के बुनियाद पर वजूद में आती है। और दोनों का बुनियादी फर्क क्या है? जो मखलूक सिस्टम की बुनियाद पर वजूद में आती है उसके यहां तरक्की आहिस्ता आहिस्ता है। बच्चा आपके यहां जो पैदा हुआ है अभी आधा घंटा पहले, उसका सर इतना नाजुक है कि 10 साल का बच्चा भी यूं दबा दे तो खत्म हो जाएगा। आहिस्ता आहिस्ता कुव्वत आएगी। आप जो 18-20 साल का जवान हुआ तो आप शहर वाले को उससे मुकाबला नहीं कर सकते, लेकिन जिस वक्त पैदा हुआ था क्या उस वक्त उसके अंदर यही ताकत थी, यही सलाहियत थी, यही कुव्वत थी? ये कौन सा बच्चा है? क्या ये वो बच्चा है जो सिस्टम की बुनियाद पर वजूद में आया? जो मखलूक सिस्टम की बुनियाद पर वजूद में आती है उसके यहां तरक्की और कमाल धीरे धीरे है। हमारा जो गांव है वो 2 अदद है। एक वो गांव है जहां रहते हैं आज भी हम लोग, हम तो कम रहते हैं लेकिन आज भी हमारे खानदान वाले घर वाले रहते हैं। एक उसी से 4 किलोमीटर के फासले में दूसरा गांव है जहां पर साल में या आमों के जमाने में जाते हैं,
या 20 रमजान को 2-3 दिन के लिए हमारे घर वाले चले जाते हैं, जब कोई रहता नहीं तो कहते हैं जाए खाली रहा देवनी की घर, वो पुराने जमाने का मकान, वो सिर्फ बिस्तुकुन करने के लिए चूंकि खानदानी चला आ रहा है, चले जाते हैं। एक दिन हमारे वालिद मरहूम ने कहा कि यहाँ ये बड़ा मखदूस हो गया मकान, ऐसा है कि इसको गिरवा रहना है नहीं तो पूरा गिरा करके एक बाउंड्री करके एक कमरा बना दो ताकि उसमें ताबूत रखा जा सके। खैर वो एक कौम होती है वहां, उसको कहा गया भैया ठेका ले लीजिए आप, पूरा मकान गिराना और बुनियाद खोद करके दे दीजिए आप। इत्तेफाकन मैं फैजाबाद से जुमेरात को छुट्टी में जाता हूँ, पहुंचा जो अपने गांव वाले सब लोग तो वहां है, आज मकान गिरा मैं भी चला गया वहां। अब वहां जो पहुंचा तो ये पुरानी पुरानी मट्टी की दीवारें 150-150 साल पुरानी, उसको जब खोदा गया तो सांप वहां के अलावा अंडे काफी निकले सांप के। अब उसको हमने कहा देखा कि बच्चे महल्ले के और गांव के अंडों को तोड़ते हैं, किसी में से इतना बड़ा किसी में से इतना बड़ा सांप का बच्चा निकलता है और उसको यूं डंडे पर लिए खेल रहे हैं सब। अब जो नजर पड़े देखा उन मुसारों ने कुछ बड़े भी जानवर इनको मार के फेंक दिया था, पेड़ों पर लटक रहे थे, तो वो तो मांगे कोई बात नहीं, ये जो सांप के अंदर से बच्चे निकले हैं यूं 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 बच्चे खेल मैं डर गया, क्या बदतमीजी है क्या बेवकूफी, अरे क्या किया तो बच्चों का जवाब क्या है, अभी तो अंडे से निकला है मौली साहब, अभी तो इसका पूरा दिन भी नहीं हुआ है, अभी तो इसकी आंख भी नहीं खुली है, अभी इसके अंदर डसने की सलाहियत नहीं है, ये कौन सा सांप है जो सिस्टम की बुनियाद पर वजूद में आया है, लेकिन इसके मुकाबले में जो इरादा इलाही की बुनियाद पर चीज वजूद में आती है, कब वो कहा है, मैंने कहा जनाब मूसा जैसे ही उन्होंने आसा फेंका सांप वजूद में आया, पैदा होते ही सारे जादूगरों को निकल गया, कहिए पैदा होते ही निकल कैसे गया, कहिए इरादे की बुनियाद पर था, जो मखलूक इरादे पर पैदा होगी वो कमाल पर पैदा होती है, जो सिस्टम पर पैदा होगी उसके कमाल धीरे धीरे होगा। बस मैंने भी सुना था पता नहीं सही क्या गलत, अच्छा इरादे की खसूसियत क्या पड़ेगी, अभी रुक के सुन लीजिए सलवार पढ़िए मामला
वहां से पैगाम ले और हम तक, ये रसूल जो दुनिया में है वो दर हकीकत क्या है? वो अल्लाह का नुमाइंदा। परसों ये बात गुजर चुकी है कि जो जिसका नुमाइंदा होता है उसके सिफात का आईनादार होता है, उसके सिफात का मजहर होता है, इस फर्क के साथ कि वो सिफात उसके आईने साथ है, यहां वो अता करने वाला है, ये कबूल करने वाले, ना उसकी अता में कमी है ना इनके ज़र्फ़ में कमी है। हो गई बात? तो आज जब अल्लाह ने नबी को अपना नबी बनाया तो अपने सिफात भी उसने अता की अपने हबीब को। अगर वो सादिक तो ये भी सादिक, अगर वो मुतकल्लिम तो ये भी मुतकल्लिम, अगर वो मुरीद तो ये भी मुरीद, अगर खुदा दीवार में कलाम पैदा कर सकता है, दरख्त कलाम पैदा कर सकता है, तो उसने अपने हबीब को यह सलाहियत दी कि संग्रेजा हाथ में आए। पर जल्दी जल्दी गुजर रहा हूं ताकि इतराज में बात पूरी आपके जहनों में खुरच के सिर्फ इकट्ठा करना मेरा काम। तो अल्लाह के अंदर सलाहियत के मुतकल्लिम जहां चाहे कलाम पर ही पढ़ाएगा नाम को, जिसमें चाहे कलाम पैदा कर दे। हबीबे खुदा संग्रेजे हाथ में आते हैं, बल्कि हबीबे खुदा क्या आगे बढ़िए तो देर, चलिए सुन लीजिए 10 मिनट और संख्या सलवार पढ़िए मामा। तो आप जब हबीब इस दुनिया से जाएंगे, परसों वाली बात हो रही है, तो उनकी जगह जो आएगा उसका भी तो मजहरे सिफात एलाही होना चाहिए। लिहाजा आप अली जब इस दुनिया में आएंगे, नबी के बाद जानशीन होंगे, तो वो सिफात एलाही का जैसे हबीब मजहर है वैसे ही वरना जानशीन सही नहीं होगी। अली इस दुनिया से जाएंगे, हसन सिफात एलाही का मजहर होंगे, हुसैन सिफात एलाही का मजहर होंगे। जब यहां तक आप आ गए तो अल्लाह के सिफात में से एक सिफत है मुरीद। मुरीद का मतलब वो जब जिस चीज का इरादा करे, वो चीज मारा जाए वजूद में आ जाती है। जब हबीब खुदा उसके सिफात का मजहर है तो रसूलुल्लाह के अंदर भी सिफत होनी, वो मुरीद हो, इरादा किया दर्द अपनी जगह से आ गया, इरादा किया दर्द वहां से वहां। रसूलुल्लाह के बाद ये सिफत का मजहर कौन होगा? मौलाए कायनात होंगे। अब समझ में बात आई है कि वो हदीस क्यों मशहूर है कि हजरत ने फरमाया अगर मैं जाऊं कहे, ज्यादा तफसील में न जाने की जरूरत है, बस अगर नबी की वो एक हदीस याद हो कि लौला अली क्यों लमा काना कुफ वल फातिमा, अगर अली ना होते तो फातिमा का कोई जोड़ ना होता। बात हड्डी की नहीं है, बात खून की नहीं है, बात खानदान की नहीं है। इस हदीस का गौर क्या मतलब, रसूल ने क्या फरमाया? अगर अली ना होते तो फातिमा का कोई कुफर होता, कोई छोड़ होता ही नहीं। जैसी नजीब उत्तरफैन हड्डी अली की है वैसे किसी की हड्डी ना होती। कि मौला की तारीफ हो गई मगर पूरे खानदान की बुराई हुई कि नहीं हुई? कमाज अल्लाह मुतालिब का घराना ऐसा मेरा गुजरा था कि एक अली के अलावा किसी की हड्डी ठीक नहीं थी। तो ये मतलब नहीं है रसूलुल्लाह का कि अगर अली ना होते फातिमा कोई कुफर होता नहीं, किसी का कि हड्डी उतनी जबरदस्त ना होती। इसका मतलब सिर्फ एक है कि अगर अली ना होते तो जिस मेयारे इल्म पर ज़हरा है कोई उस मेयारे इल्म पर नहीं है। तो जहां अली का मेयारे इल्म है वही मेयारे इल्म फातिमा ज़हरा का भी है। अगर अली इरादे खुदा के मजहर है तो फातिमा ज़हरा भी इरादे खुदा की मजहर है। अगर जबान से निकल गया कि दर्जी कपड़े लाए तीसरी चीज, कुरान किस्से की किताब है, कुरान कहानी की किताब है, कुरान माजल्ला अस्तगफिरुल्लाह नावल की किताब है। मगर जरा पढ़िए यूसुफ की दास्तान को क्या मिलेगा उसमें, यूसुफ का किस्सा क्यों बयान किया गया? इसीलिए मैं जहां तक समझा हूं कि इन दास्तानों के बयान करने का, अच्छा 1,24,000 नबी है ना, कुरान में कितने नबियों का जिक्र तस्करा है,
32 फ्रेज ही है समझे। ये 1,24,000 में से 33 आदमी तो कोई क्राइटेरिया होगा नहीं होगा कि किस नबी का जिक्र होगा किस नबी का जिक्र। 1,00,000 में छांटना आसान काम नहीं है। तो जहां तक मैं समझो या तो कोई और बात आपके लिए मान लीजिए इसको कि कुरान में उन्हीं अंबिया की दास्तानों को जगह दी गई है जो किसी महज से अहले बैत की अजमत और फजीलत जाहिर कर रहे हैं। उन्हीं अंबिया की दास्तानें नकल की गई है कि जिनसे अहले बैत की अजमत यूसुफ की दास्तान पढ़ो तब समझ में आएगा इमाम कासिम के कैदखाने में अजमत और जिंदगी क्या। दास्तान नहीं है चुनांचे उन्हीं दास्तानों में से एक दास्तान और है कुरान में। मूसा को अल्लाह ने हुक्म दिया एक मेरा बंदा है जरा जाइए और उससे कुछ सीख लीजिए। मूसा कौन है? साहिब किताब उलुल अज़्म जनाब खिज़र। यही नहीं तय है जनाब खिज़र के लिए कि वो नबी थे भी कि नहीं थे। अगर ये मान लिया जाए कि थे भी तो कम से कम उन 5 की फहरिस्त में खिज़र का नाम है। बच्चों बताएं उलुल पैगंबर कितने, बड़े रसूल कितने, कौन कौन? कोई खिज़र का नाम है उसमें? ये तो तय हो गया ना कि या तो नबी ही नहीं थे जैसा कि बाद मुफस्सिरों का ख्याल, और अगर नबी थे भी तो मूसा से ऊंचे नहीं थे। मूसा साहिब किताब है, साहिब शरीयत है, तौरात अल्लाह ने इनको दी है, मगर अल्लाह ने खिज़र को मूसा से इल्म ज्यादा दे दिया। अभी उसकी मसलहत यही है कि इल्म ज्यादा दे दिया खिज़र को, बल्कि मूसा से कहा कि जाओ और मेरे बंदे से कुछ सीख लो। जनाबे मूसा आए खिज़र के पास, अल्लाह ने जो आपको इल्म दिया थोड़ा हमें भी बता दीजिए। जनाबे खिज़र ने कहा जी नहीं, आपका एडमिशन अपनी ज़बान में कहता हूँ मैं, आपका एडमिशन हमारे यहाँ नहीं हो सकता। क्यों साहब? आपका एडमिशन क्यों, हमारा एडमिशन क्यों नहीं होगा? जनाबे खिज़र ने वजह बताई, काश में देखिए भैया यहाँ हमारे साथ वही रहे जो सब्र कर सकता। चुनावे मूसा ने खिज़र ने खुद ही जवाब दिया वकैफ तस्बिरो अला मा लम तुहित बिही खुबरा, कैसे सब्र कर पाओगे हमारे साथ तुम उन चीजों पर जिसका तुम्हें पता ही ना हो। मालम तस्तत्य जिसका तुम्हें इल्म ही ना हो उसमें तुम सब्र कैसे करोगे। इसका मतलब खिज़र ने एक कानून दिया कि जिसका इल्म कम होगा वो ज्यादा इल्म वाले के साथ सब्र नहीं कर पाएगा, उसके पास नहीं पड़ेगी बात। जनाब मूसा ने कहा नहीं साहब ऐसी बात नहीं है, आप एडमिशन ले तो लीजिए, आप दाखिला ले तो लीजिए। तो जनाब खिज़र ने कहा मगर एक शर्त है। हाँ सर फरमाइए। कहा शर्त है हमारे साथ रहोगे तो हमारी बात पर इतराज नहीं करोगे, बोलोगे नहीं तो? कहा जी सर बोलेंगे नहीं। खामोश? कहा बिल्कुल खामोश रहेंगे। तय हो गया, एक कानून ये फिर मिल गया कुरान से कि अगर आप कहीं एडमिशन करवाते हैं तो तालिबे इल्म को तालिबे इल्म की तरह रहना चाहिए, उस्ताद पर एतराज। हर चीज कुरान में ढूंढने वाला चाहिए। चले चले साहब जैसे कश्ती में बैठे छेद कर दिया उसने, सब कुछ तय था। अब जनाब मूसा क्या आखिर आपने तोरे कहा ना आपने इधर छेद कर दिया ताकि सबको डुबा दीजिए। आप देखिए पढ़े लिखे के कौन पहचान होती है, जल्दी तपता नहीं, बुरा नहीं मानता। जैसे ही मूसा कहा अरे आपने इसमें छेद कर दिया ताकि सबको डुबा दीजिए, खिज़र ने कहा हमने कहा था ना कि हमारे साथ सब्र नहीं कर पाओगे। अब यह सर गलती हो गई, अब की नहीं बोलेंगे। चलो और आगे चले। एक लड़का दिखाई पड़ गया, जनाब खिज़र ने निकाली तलवार या अली मदद। अब ये फिर वायदा भूल गए अपना, अरे अरे अकतन तो नफ्सन ज़कियतन बगैर नफ्स, आपने बेगुनाह को बिना वजह मार डाला। फिर जनाब खिज़र तपे नहीं, हमने कहा था ना कि हमारे साथ चल नहीं पाओगे। जनाब मूसा इतना शर्मिंदा हुए
कि ये खिजर ने शर्त नहीं लगाई, खुद मूसा ही ने घबरा के कह दिया कि ए साहब अगर आपकी बोलूंगा तो आप निकाल दीजिएगा। तो यार तीसरा कानून मूसा ने दिया कि दो बार तो लड़का माफ होगा, तीसरी बार स्टिकेट कर दिया जाएगा, फिर माफी नहीं हो सकती। सलाह पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद। और दोनों जानते हैं
تسكتي فانت بحمد الله عالمة غير معلمة. عيب بھی آپ غیر پڑھائی ہوئی عالمہ ہے. آپ تو ارادہ علی کی بنیاد پر آپ کے پاس علم ہے, ارادہ زہرا کی بنیاد پر آپ کے پاس علم ہے, اور یہی وجہ ہے کہ دنیا کی کوئی بھی عورت ہوتی کسی کے بس میں نہیں تھا جو صبر کر لے جائے سوائے شہزادی زینب سلام اللہ علیہ. دنیا میں کوئی بھی ماں ہوتی ہے ہر ماں کو اپنا بچہ پیارا ہوتا ہے. ساری کائنات ایک طرف ہو, ماں کے لیے اپنی اولاد سے بڑھ کے کچھ نہیں ہے, لیکن ایک ذات ہے زینب کی کہ بھائیا کے مقابلے میں اولاد بھی کچھ نہیں ہے. اور ہم اولاد پریشان ہیں, باہر جاتے ہیں ماموں اجازت, حسین بہن کی محبت میں اجازت نہیں دیتے, اندر آتے ہیں ماں راضی نہیں, جلدی جاؤ بھیا پہ جان قربان کرو. آخر کار اجازت ملی جناب زینب کے صاحبزادوں کو, شہزادی کے بچوں کو آخر کار اجازت ملی. میدان میں آئے, جنگ ہوئی. کہتے ہیں دونوں بھائیوں نے جنگ کی, کافی دشمنوں کو فنار کیا. اچانک حسین علیہ السلام کے کان میں آواز پہنچی ادیکنی کی, مدد کیجئے. امام حسین بھانجوں کے اس گھرانے پہنچے, لاش لے کے آئے. بات چونکہ جناب زینب پر چل پڑی ہے, لاش لے کے آئے. جب لاش لے آئے رکھ دی گئی, ساری بیویوں نے نوحہ کیا, ساری بیویوں نے ماتم کیا, ساری بیویوں نے گریا کیا, ساری بیویوں نے فریاد کی, جنازے پر ماں نہیں ہے. سب گریا کر رہے ہیں, سب فریاد کر رہے ہیں, سب بیان کر رہے ہیں, مگر جنازے پر ماں نہیں ہے. یہ حد ہے نہیں ہے کسی چیز کی. ایک بیوی کو نہیں برداشت ہوا, وہ دوڑی ہوئی آ گئی زینب کی خدمت میں, شہزادی تمہارے بچوں کے لاشیں آئے ہیں, تمہارے بچوں کے جنازے آئے ہیں, تم اپنے بچوں کے جنازے پر شریک نہیں, جنازے پہ نہیں آؤ گی. پتا ہے کہ شہزادی نے جواب کیا دیا, پتا ہے بیوی نے جواب کیا دیا, فرمایا ماں ہوں, بیٹوں کے جنازے پر جاؤں گی, ممکن ہے آنکھ سے آنسو نکل پڑے, میں سب برداشت کر سکتی ہوں, میرا بھائیا تڑپ جائے گا میرے آنسو کو دیکھ کر کے, برداشت نہیں. اللہ کیوں سب کیا, کیوں سب کیا, میری آنکھ سے آنسو نکلے گا میرا بھائیا برداشت نہیں کر پائے گا, اور مجھ کو یہ گوارا نہیں ہے. اللہ اس قدر لحاظ کیا ہے شہزادی, کون دنیا میں ماں ایسی ہے جو صبر کر سکے گی. حتیٰ کہ جب 11 محرم کو یہ قافلہ کربلا سے چلنے لگا ہے تو روایتیں دو طرح کی, بعض روایتوں میں ہے کہ یہ ظالم خود لے کے گئے, بعض روایتوں میں یہ ہے کہ ان بیویوں نے خود کہا تھا ہم کو ادھر سے لے چلو جہاں ہمارے وارثوں کے لاشیں ہیں. جب ادھر سے قافلہ چلنے لگا ساری بیویوں نے اپنے اپنے وارثوں کے جنازے پر گرا دیا. اب تو زینب کو اپنے بچوں کے لاج پر آنا چاہیے, اب تو زینب کو اپنے بچوں کے جنازے پر آنا چاہیے, مگر بتائے تعلق کیا کہتی, بے ساس خاشا جانا چاہیے, بے ہوش ہو جانا چاہیے, سکتا ہو جانا چاہیے. اپنے بیٹوں کی لاش پر نہیں آئی ہے, اتری سواری سے بڑے احتشام کے ساتھ بھائی کے جنازے کے پاس آئی, حسین کے جنازے کو ہاتھوں میں لیا, تو بھی گریا نہیں ہے. یہ صبر. اللہم تقبل قلیل القربان, اے میرے اللہ میرے قربانی کو قبول فرما. کربلا سے قافلہ کوفہ پہنچ گیا, کوفہ کی منازل طے کرتا ہوا یہ کاروان شام پہنچ گیا. اس روایت کے مطابق ایک برس اہل بیت کا قافلہ شام میں قید رہا. دو چار دن بھلا دینا آسان ہے, پورا ایک سال گزر جائے اور ماں اپنے بچے کو روئے نہ, ماں اپنے بچے پر گریہ نہ کرے, ممکن
زینب نے فرمایا بیٹا جب سے میرا ماں جایا مارا گیا میں اپنے بھائی کا ماتم نہیں کر سکی ہوں یزید سے کہہ دو مکان خالی کرا دے تاکہ میں اپنے بھائی کا ماتم کر سکوں آپ تو عشرہ کرتے ہیں نا ہم لوگ اس دو مہینے تک بھائی زینب نے عشرہ نہیں کیا زینب نے دو مہینہ بھائی سات دن کل سات دن مگر اس سات دن کا تصور کر ہر بات کتاب پہ نہیں ہوتی ہر بات روایت پہ نہیں ہوتی شام کی عورتیں جمع ہیں سات دن تک مجلس کون کون سے مسائل ہوئے ہوں گے اکبر کے مسائل شروع ہوئے تو کیا عورتوں کی نگاہیں شامی عورتوں کی نگاہیں اٹھتی نہ ہوں گی وہ جو بیوی وہاں بیٹھی ہیں وہی ہے شاید اکبر کی ماں وہ جو بیوی وہاں بیٹھی ہے وہی ہے شاید شیر خان کی ماں وہ ہے قاسم کی ماں اور جب صاحبان غم سامنے ہوں گے تب اس مجلس کا عالم کیا ہوگا تب اس مجلس کے گریے کا کیا ہوگا چنانچہ سات دن کی مجلس اتنا انقلاب آیا کہ روایت کہتی ہے کہ جب یہ کارواں شام میں داخل ہوا تھا یہی شام کی عورتیں تماشا دیکھنے کے لیے آئی لیکن جب یہ قافلہ جانے لگا ہے تو علماء مائل کہتے ہیں ایک عورت ایسی نہیں تھی شام کی جس کے جسم پر سیاہ لباس لگا اور اب جو تبرکات آنا شروع ہوئے اکبر سر کا سر آیا ماں نے لے لیا قاسم کا سر قاسم کا سر آیا ماں نے لے لیا عباس کا سر آیا بہن نے لے لیا حسین کا سر آیا حسین ابا کر کے عباس نے لے لیا اب یہ تو بچوں کے جو سر آئے کوئی لینے والا نہیں ہے لیکن جب دھیرے دھیرے حالات نارمل ہونے لگے تو ایک